फ्रेंड डोल स्टार्टर कंट्रोल वायरिंग डायग्राम कैसे बनाते हैं आइए सीखते हैं। सप्लाई ये 220 वोल्ट एसी सप्लाई। ये सप्लाई को हम फ्यूज में डालेंगे, फ्यूज में, और फ्यूज से निकलने के बाद रिले में डालेंगे। OLR रिले में डालें और रिले से निकलने के बाद स्टॉप पुश बटन, स्टॉप पुश बटन, NC स्टॉप पुश बटन NC में देंगे। NC से निकालने के बाद NO में आएगा स्टार्ट पुश बटन, NO है, और यहाँ से यहाँ जाएगा कॉन्टैक्टर, पावर कॉन्टैक्टर। ये पावर कॉन्टैक्टर का A1 पॉइंट में आएगा, ये पावर कॉन्टैक्टर। पावर कॉन्टैक्टर अब सप्लाई यहाँ तक आ गया। अब इसको होल्ड करेंगे। होल्ड के लिए हम यहाँ सप्लाई लेंगे, NO की इनपुट से लेंगे और यहाँ एक NO लगाएंगे। पावर कॉन्टैक्टर के ऊपर NO लगाएंगे। पावर कॉन्टैक्टर का NO है, पावर कॉन्टैक्टर का NO पॉइंट है, यहाँ डालेंगे। यहाँ से निकालने के बाद ये फिर कॉइल में आएगा। ये मेरा होल्डिंग हो गया। अब इधर न्यूट्रल डालेंगे।